हेलो फ्रेंड्स, तो आज की इस वीडियो में हम बच्चों की सिरप के बारे में बात करेंगे। जैसे कि आजकल अक्सर बच्चों में सर्दी जुकाम पाया जाता है, तो इस सर्दी जुकाम के लिए कौन कौन सी सिरप का इस्तेमाल करना चाहिए। तो पहली सिरप है हमारी साल्विन कोल्ड। साल्विन कोल्ड के कंपोजिशन के बारे में बात करेंगे। कंपोजिशन जैसे कि इसमें क्या क्या पाया जाता है, तो इसमें पैरासीटामॉल, क्लोरफेनिरामाइन आदि कंपोजिशन पाया जाता है। और यूज के बारे में बात करेंगे। यूज यानी कि कब लेनी चाहिए, जैसे सर्दी जुखाम, बहती नाक। और डोजेज में यानी कि किसको कितनी मात्रा में देना चाहिए। तो यदि बच्चा 3 से 6 मंथ का है तो 1.5 ml BD दिन में 2 बार देना चाहिए। और 6 से 12 मंथ का है तो 2.5 ml BD दिन में 2 बार देना चाहिए। और 1 से 10 ईयर का है तो 5 ml BD दिन में 2 बार देना चाहिए। नेक्स्ट सिरप की बात करें तो नेक्स्ट सिरप है हमारी सिनारेस्ट। सिनारेस्ट के कंपोजिशन जैसे कि इसमें क्या क्या पाया जाता है, तो पैरासीटामॉल, क्लोरफेनिरामाइन और सोडियम सिट्रेट आदि कंपोजिशन पाया जाता है। यूजेज के बारे में बात करें तो यूजेज इसका सर्दी जुखाम, बहती नाक आदि के रूप में इसका उपयोग किया जाता है। डोजेज के बारे में बात करेंगे तो डोजेज जैसे कि 3 से 6 मंथ 1.5 ml BD दिन में 2 बार देना चाहिए। और 6 से 12 मंथ 2.5 ml BD दिन में 2 बार देना चाहिए। और 1 से 10 ईयर 5 ml BD दिन में 2 बार देना चाहिए। नेक्स्ट सिरप की बात करें हम तो नेक्स्ट सिरप हमारी है सिट्रेजिन। सिट्रेजिन का कंपोजिशन जैसे कि सिट्रेजिन, हाइड्रोक्लोराइड आदि कंपोजिशन पाया जाता है। और इसके यूजेज के बारे में बात करें तो यूजेज जैसे कि एलर्जी, कफ एंड कोल्ड, रनिंग नोज यानी कि एलर्जी होने पर सर्दी जुखाम और बहती नाक में उपयोग किया जाता है। डोजेज के बारे में बात करें तो डोजेज इसका 3 से 6 मंथ 1 ml BD दिन में 2 बार देना चाहिए। और 6 से 12 मंथ 2.5 ml BD दिन में 2 बार देना चाहिए। और 1 से 10 ईयर 3 ml BD दिन में 2 बार देना चाहिए।